इस बदले मौसम में जहां डॉक्टरों की बल्ले बल्ले हो रही है, वहीं पर आम जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया है। बारिश की शुरुआत होते ही गर्म कपड़े पेटियों से निकलकर बाहर आ गए हैं। बाहर रिमझिम फुहारों का दौर लगातार 3 दिन से चालू है। बुधवार को हल्की फुल्की धूप जरूर निकली थी, जिससे लोगों ने राहत की सांस ली थी, मगर देर शाम होते होते मानसून का मिजाज फिर से बदल गया और रिमझिम रिमझिम फुहारों का दौर शुरू हो गया। इस मौसम को देखकर यकीन ही नहीं हो रहा है कि हम शीत ऋतु के मौसम में प्रवेश करने जा रहे हैं। लग रहा है कि बारिश का तीव्र सीजन चल रहा है और जहां पर मूसलाधार बारिश लगातार हो रही है। इस बारिश में बीमार होने का खतरा भी बढ़ गया है। जिला चिकित्सालय में और निजी चिकित्सालयों के यहाँ पर अच्छी खासी मरीजों की भीड़ पड़ने लगी है। सर्दी जुकाम खांसी के मरीज कम नहीं हुए थे, मगर इस मौसम के चलते हुए मरीज एकाएक फिर से दुगनी ताकत में बढ़ गए हैं। वहीं पेट की खराबी के मरीज भी सामने आ रहे हैं। इस बदलते मौसम में मंदसौर के बाशिंदे जो इस मौसम में बाहर घूम रहे हैं, हमने उनसे पूछा कि उन्हें इस मौसम के बारे में क्या कहना है। आइए देखते हैं एक विशेष रिपोर्ट। वीरेंद्र सक्सेना। जी बताइए, किस तरह से अब बारिश जो हो रही है उससे कैसे बचाव करें? टोपा लगा के रहें, गर्म कपड़े पहने, घर से ज़्यादा कम बाहर निकलें। क्या लगता है बारिश अभी नुकसानदायक है? हाँ, नुकसानदायक से फसलों को भी नुकसान है और एजेड लोगों और बच्चों को भी नुकसान है इससे। क्या इससे बचाव के लिए क्या करना चाहिए? कपड़े वगैरह कपड़े गर्म कपड़े पहने, टोपा वोपा लगा के रहें और बारिश से संबंधित जो भी कपड़े हैं वो पहने। फिलहाल कहाँ से आए थे? निर्दय से क्या ये पानी आ रहा है, इससे क्या समस्या ये है? तो सब फसला में गेहूँ हड़ेगा, जो दाना हड़ेगा अफीन का, चना हड़ेगा, ज़्यादा पड़ेगा तो और। तो क्या ये पानी अभी ठीक नहीं है? ये पानी अच्छा नहीं है अभी। पड़िए तो अच्छा है, जने भाई दौड़ा बढ़िया था गेहूँ है पर अपने थोड़ा कमज़ोर है दाना आना का नहीं। ये आधा पैसा क्या बीमारी भी बढ़ेगी अभी? और आते बीमारी जैसी बढ़ रही है, मसाले इंटू गोड़ा हो गई। कोई बच्चे वगैरह हाँ सब आदमी ने बढ़ा के सब मुंडा हो गया जो माने।